हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, आज का टॉपिक है कफ फीवर। दोस्तों, जैसे मौसम बदल रहा है, अधिकतर बच्चों को, बड़ों को, सबको झपका लग रहा है। दोस्तों, अगर आप भी झपके की चपेट में आ रहे हैं तो आज की वीडियो आपके लिए ख़ास होने जा रही है। दोस्तों, अगर आपके छाती में घड़ घड़ की आवाज़ आ रही है, आपकी छाती में बलगम फंस गया है, आपको सांस नहीं आ रहा है, या आपको खांसी परेशान कर रही है, आपको बोलने तक नहीं देती है, इतनी ज़्यादा भयंकर खांसी आपको हो रही है, तो आप तुरंत अपने नज़दीकी होम्योपैथिक डॉक्टर से मिलें और उनसे सलाह लें। हमारी होम्योपैथिक में इस मौसम में बदलने पर जो झपके लगते हैं या कफ हो जाता है या खांसी परेशान करती है, इसका बहुत ही बेस्ट उपचार होम्योपैथिक में उपलब्ध है। दोस्तों, अगर आपको खांसी परेशान कर रही है तो आप अपने नज़दीकी डॉक्टर के पास जाएं और उनसे सलाह लें और उनसे परामर्श लें। दोस्तों, हमारे होम्योपैथिक में खांसी के लिए एक बहुत ही अच्छा सिरप आता है जिसका नाम है स्टोबल, जिसमें वाकई में ही बल है। आप इसको 2-2 चम्मच कप में डालकर उबलता हुआ पानी डालें और आप इसको चाय की तरह दिन में कम से कम 5 बार इस्तेमाल करें। दोस्तों, आप पाएंगे कि आपकी खांसी सिर्फ 24 घंटे के अंदर ही समाप्त कर देगा। दोस्तों, आप चाहते हैं आप स्वस्थ रहें, खुश रहें, हंसते रहें, तो आप इस सिरप का इस्तेमाल करें और अपने आप को खांसी से मुक्ति दिलाएं। अगर आपको कोई भी परेशानी आ रही है या आप कोई सलाह लेना चाहते हैं तो आप मेरे कॉन्टैक्ट नंबर 9027286599 या 8865051044 पर कॉल कर संपर्क कर सकते हैं। दोस्तों, आप चाहते हैं कि मैं और किसी चीज़ पर वीडियो बनाऊं, किसी भी टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, तो आप मुझसे बोल सकते हैं, कॉल कर सकते हैं। मैं आपकी सेवा के लिए ही चैनल का उद्घाटन किया था। मैंने यह चैनल केवल जनहित के लिए ही बनाया था। दोस्तों, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझसे डायरेक्ट आकर भी मिल सकते हैं। मेरा एड्रेस है चौधरी होम्योपैथिक सेंटर, निकट रोडवेज बस स्टैंड, पुरकाजी, उत्तर प्रदेश। धन्यवाद दोस्तों। और मेरा गूगल मैप पर भी आपको नक्शा मिल जाएगा। आप अगर बाहर से बिलोंग करते हैं तो आप मेरी गूगल मैप के द्वारा भी आप मुझ तक संपर्क कर सकते हैं, मेरे क्लिनिक तक आप पहुंच सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।